Good evening. On behalf of Namita Gokhale, William Dalrymple, Sanjoy Roy, and all of us at Teamwork Arts, we welcome you to this session of JLF Words Are Bridges. JLF Words Are Bridges celebrates the indomitable spirit, diversity, and richness of languages, Indian and international. In this series, we showcase an original work, the translation of the same, and an insight into the author's unique world. The series reinforces our vision to ensure the free flow of knowledge, information, and ideas. We present today Begum Akhtar, The Living Legacy, Yatindra Mishra, Manisha Taneja, in conversation with Anu Singh Chaudhary. The language of music transcends all other languages. Yatindra Mishra's book, Akhtari, The Life and Music of Begum Akhtar, has been sourced both from the original English and translations from Hindi. Akhtari Bai Faizabadi, or Begum Akhtar as she was better known, was among the greatest Indian singers of the last century. The book is an anthology steeped in essays on her life and music, as well as remembrances by those who knew her well, including icons such as Ustad Bismillah Khan Sahab, Lata Mangeshkar, and Shubha Mudgal, along with interviews with the legend herself. Yatindra Mishra and Manisha Taneja have woven together an ultimate tribute to this doyen of ghazals. In conversation with celebrated author and screenwriter Anu Singh Chaudhary, they take us on an evocative journey through the life and times of an extraordinary woman. Yatindra Mishra is a celebrated Hindi poet, music, and cinema scholar. He has 4 collections of Hindi poetry, several books on Indian classical music and cinema, and translations. His book Lata, Sur Gatha, won 6 awards in 2017, including the prestigious 64th National Film Award for Best Writing on Cinema and the Mumbai Film Festival Award for Best Writing on Cinema. His latest book, Akhtari, Soz or Saaz Ka Afsana, is based on the lifetimes and music of Akhtari Bai Faizabadi, aka Begum Akhtar. He is currently working on a book on eminent lyricist, poet, and filmmaker Gulzar Sahab. Manisha Taneja teaches Spanish in Delhi University and translates between Spanish, English, and Hindi. Her noteworthy translations include Nobel winners Gabriel Garcia Marquez's 100 Years of Solitude, Pablo Neruda's Memoirs into Hindi from Spanish, and Nadine Gordimer's collection of short stories. Her recent translation of Amitabh Ghosh's Gun Island has received much critical acclaim. Anu Singh Chaudhary is a screenwriter, translator, and filmmaker. An award-winning journalist, she has written extensively across formats, including radio, TV, films, and new media. She has written and produced documentaries and web series. The author of Neela Scarf, a collection of short stories, Mama Ki Diary, a memoir, and Bhali Ladkiyan Buri Ladkiyan, a novel. Chaudhary has also translated over 20 well-acclaimed titles from English to Hindi. As a screenwriter, she has co-written the Disney Hotstar web series Arya and Grehan and has co-produced Netflix's Alma Matters, Inside the IIT Dream. We're delighted to present Begum Akhtar, The Living Legacy, Yatindra Mishra and Manisha Taneja in conversation with Anu Singh Chaudhary. Over to you, Anu. Namaskar, Begum Akhtar ke ek खास सेशन में अख्तरी द लाइफ एंड लेगेसी ऑफ अख्तरी बेगम अख्तर उसमें आपका स्वागत है. हमारे साथ में यतींद्र मिश्र और मनीषा तनेजा. यतींद्र ने अख्तरी का के पर बहुत खूबसूरत लेखों के एक संकलन का संपादन किया. उनमें उनके अपने भी कुछ लेख हैं, कुछ निजी अनुभव हैं जिन पर हम बात करेंगे, और उसका अंग्रेजी अनुवाद किया मनीषा ने अख्तरी के नाम से. यतींद्र, मेरा पहला सवाल आपसे है, अवध की जिस मिट्टी से आप आते हैं उसकी नुमाइंदगी करने वाली इतनी बड़ी फनकार कलाकार से आपका आपका अपना निजी रिश्ता कैसा रहा, और इस किताब लिखने के दौरान अपनी मिट्टी को आपने कैसे बेहतर तरीके से जाना समझा?
थैंक यू अनु, आपने बहुत ही सुंदर सवाल से शुरुआत की है, आपका बहुत आभार कि आपने ये सवाल किया। मैं जिस परिवार परंपरा में हूँ, हमारे यहाँ हमारे पूर्वज समय में जब मेरे फादर्स थे तो अख्तरी बाई फैजाबादी के नाम से वो विख्यात थी और हमारे घर आती थी, हमारे यहाँ दरबार महफिलें करती थी। जब ग्रेट ग्रैंडफादर का जमाना था और वो उस जमाने में अवध प्रोविंस रजवाड़ा था, अयोध्या, सन 47 के पहले की बात है, 1935 से 43 तक की बात, करीब 7-8 साल उन्होंने यहाँ हमारे यहाँ महफिलें की और दशहरा और होली का दरबार किया। तो मेरी दादी जो अकेली प्रिंसेस थी, जो हम लोग ननिहाल में एक तरीके से रहते, तो दादी का बहुत उन पर बहुत इन्फ्लुएंस था, दादी पर, बेगम साहिबा का। वो उनके गाने सुनती थी महफिलों में, सब बातें, तो उनके लहके लहजे, उनके बनाव श्रृंगार, कैसे कपड़े पहनते हैं, कैसे बात करते हैं, कैसे कोई चीज पेश करते हैं, वो सब सुनाती रहती। तो वो एक होता है ना कि एक आप एक इमेजरी में आप एक किसी के साथ एक हीरो वर्शिप में चले जाते। एक मैं अपने को सौभाग्यशाली मानता हूँ कि जिस परिवार से मैं जुड़ा हूँ, जिस परिवार में मेरा जन्म है, उसमें तमाम सारे बड़े लोगों का आना जाना था, कलाकारों का आना जाना था। बिस्मिल्लाह खान साहब आते थे, अपा जी से मेरा खुद का संबंध बना। तो बेगम साहिबा एक मिस्टिक करेक्टर की तरह दिखाई पड़ती थी कि एक दिवा, जैसे कि मतलब वो तवायफ ट्रेडिशन से उठ के आती थी, फिर बेगम अख्तर बनी, फिर उनका अपना कैप्टन सिगरेट पीना निकाल करके, और कोई किसी तरह का टैबू नहीं रखा उस महिला ने। महफिल में भी है, पूरा पूरी इज्जत है, पूरी वजनदारी है, उसके साथ बातचीत का एक तरीका है, लेकिन उन्होंने लार्जर देन लाइफ पर्सपेक्टिव में अपने को एक्सप्लोर किया। और बेगम साहिबा को याद करने का सबसे महत्वपूर्ण मामला है वो ये है कि गजल जैसी जो बिल्कुल लाइट म्यूजिक की एक जॉनर है, जिसे सुगम संगीत की विधा कहते हैं, उन्होंने एक शास्त्रीय गायन का दर्जा दिया, संगीत नाटक अकादमी ने सम्मान करना शुरू किया, तमाम सारे लोग, बड़े लोग गजल गाने लगे, और बेगम अख्तर धीरे धीरे किंवदंती बनती है। छोटा सा लाइफ स्पैन है 60 साल का, 1914 में जन्म लेती है, 1974 में नहीं रहती। तो मेरी दादी सब सुनाती थी, दादे वादे सब बताती थी, उनके पहनने का जो स्टाइल था, मेरी ग्रैंड मदर का जो ब्लाउज पहनती थी, जो वो लहंगे वहंगे बनवाती थी, तो मैं कहता था ये आपकी कोई डिजाइनर है क्या? तो बोले नहीं, बेगम साहिबा से सीखा है कि कैसे हाथ का कफ होगा, क्या होगा। तो इतनी कहानियां सुन रखी थी अनु, मुझे लगा उसको लिखना चाहिए। फिर शुभा जी ने एक बार सन 2014 में जब उनकी बर्थ एनिवर्सरी का एक फंक्शन हुआ शुभा मुद्दल जी ने, तो NCPA में बहुत बड़ा सेमिनार रखा, तो मुझे बुलाया गया, तो मेरे घर के एनेक्डोट सुनाने के लिए। तो शुभा जी और अनीश जी ने बहुत मुझे खुश किया, तुम्हें अच्छा काम करना चाहिए, बेगम साहिबा का काम करना चाहिए, तुम्हारे घर के इतने संस्मरण है, इतने कागजात हैं सब चीज, उनकी उनकी बिल्कुल जिसे कहते हैं कि एक बड़प्पन की कहानियां थी, मिसालें कैसे हमारे यहाँ का प्रॉपर्टी वापस किया था, फिर कैसे दादरे गाती थी, कैसे पूर्वी का लहका था उसकी आवाज में, तो इतनी चीजें थी। और फिर फैजाबाद में जन्मी थी, तो मुझे लगा कि कुछ ना कुछ कनेक्ट है, मुझे करना चाहिए। और जब किताब करने के लिए चला तो जाहिर सी बात है कि मैं तो कभी मिला नहीं था, मेरी स्टाइल वो नहीं है करने की, क्योंकि मैं तो लंबी लंबी बातचीत करके किताब, तमाम लोग जीवित थे, तमाम चीजें मौजूद थी, घर की कहानियां थी। तो बल्कि शुभा जी और अनीश जी ने भी बहुत खूबसूरत दो बहुत आत्मीय लेख लिखे हैं। जी जी जी, तो यही काम किया, अब कितना सफल हुआ मैं नहीं जानता, लेकिन अपने अपने रूट्स की तरफ लौटना, अपने अपनी चीजों को खंगालना, और मेरा शुरू से ये मामला कि आप जितनी चीजें परंपरा में मौजूद हैं, चाहे साहित्य या कला या संगीत की, जो आप जानते समझते, तमाम सारे लोगों से अपील भी है, अपने अपने लोकेल का, अपने अपने समय के लोगों का जो आप दस्तावेज कर सकते हैं, करते रहिए, क्योंकि आगे की पीढ़ी के लिए फिर आप एक बड़ी छाती सौंप पाएंगे। मनीषा, यू आर आल्सो फ्रॉम लखनऊ, आई बिलीव यू आल्सो, इन अ वे यस, आई हैव लिव्ड अ फ्यू इयर्स देयर, माय पेरेंट्स हैव स्पेंट अ लॉट ऑफ टाइम देयर, द लेजेंड दैट शी वाज, इट हैज बीन ऑलमोस्ट 50 इयर्स सिंस बेगम साहिबा पास्ड अवे, एंड yet she remains in the memory, and yet there's been this phase where the city was forgetting her. We've read about the stories around her mazar, which nobody visited, what had happened to the beautiful Akhtari Manzil and the property that she created, how the city slowly had started to forget her, and how her memories were resurrected in a sense through people like Yatindra and a lot of
people who really revered her. So what has your experience been like while you were translating these essays? You know, very personal experiences also in that. Yeah, there are a whole lot of things which are associated with the translation per se. You know, when I was approached for this translation, I was approached by Aditi Maheshwari from Vani Prakashan, and she suggested, since I was also involved in a lot of other projects, she suggested I do a portion of it, which I chose the portion which had the least poetry, because poetry is of course my nemesis. And I said, okay, let me look through the book, find a portion which has the least quotations from her ghazals, poetry, anything, and then I can do it. Unfortunately, Aditi got after my life to do the entire book. So it became quite a task for me, because I am not good at understanding poetry, let alone translating it. And there is a lot of it in it, in there. So the translation became at times very difficult for me. But what surprised me was that there was so much of her life in Lucknow. I had lived in Lucknow for 4 years. My parents lived there for much longer, for about 10 years. And yet, I had never heard of Begum Akhtar in the local folk mentions ever. We went to the Imambara, we went to the residency, we went to all the parks, we went to Begum Hazrat Mahal Park, but we never heard of Begum Akhtar and her roots in Lucknow in all those years. Not even till much later. It is, I think, Sanat Kata who really took a lot of lead in giving that recognition to her mazar and to her death anniversary, birth anniversary, the celebrations around Begum Akhtar. I mean, I remember Muharram in Lucknow, but I had no clue that she had so closely been associated with Muharram in those times, in her times, you know. So for me, it was a revelation that I had no clue of the city I had lived in for so many years. And I used to pride myself, because I've been translating into Hindi for a long time now. And I've always prided myself on the fact that my Hindi is not a Sanskritized Hindi, which alienates people. It's a Hindustani, a mixture of Hindi and Urdu. And you know that it's accessible. And yet when I sat with this book, I was like, I know no Urdu. I mean, I fool myself if I think I know Urdu. Because I am not a very musical person in the sense that I enjoy music, but I've never studied it or nor do I have the deep understanding of music and its theory in that sense. So, in fact, in some of the reviews, they've mentioned that it is a travesty of a translation because it doesn't explain the nuances of the ghazals. Now, my job was not to explain the nuances of the ghazals over there. I've just put it from one language into another and let people decide the nuances and understand what was meant by those ghazals, because this book for me was a translation of reminiscences, you know, of people talking about their association with Begum Akhtar, how they came to be associated with her, how they got to know her. And for me also, it was a getting to know her. And the biggest emotional moment for this translation, the day I got the copy and, you know, I posted pictures all over, and especially, you know, in all the WhatsApp groups, my family WhatsApp group, and my Masi wrote and told me that she was my Nanaji's favorite singer. My Nanaji had passed away many years ago, and I had no clue about this. So it felt as if there was this emotional bonding all over again, you know, to know that I had worked on something that he would have really pleased him tremendously. So for me, this translation was a journey of also going back to my roots, as it was for Yatindra, I think, and to understand that, you know, there is a vast world that I still need to learn and get into. Which is so interesting. Here's a musicologist who put together all these lovely essays and, like you said, all these memories of the legend, and who was bringing him his understanding of nuances in that sense, on the culture of the language, of even the music. And here, the translator who's actually exploring everything, just as we as readers are exploring as we read along, and which is what is the beauty of the book. And, you know, I have been very, very fortunate to have read it in Hindi as well as in English. So because you're talking about poetry, Yatindra, mera agla sawal, kahi maine kisi lekh mein padha tha ki Begum Sahiba kaha karti hai, kyunki sirf sahitya nahi chahiye, sirf sangeet nahi chahiye, dono ka barabar mel hona chahiye,
और ये लगातार उन्होंने अपनी शिष्याओं को सिखाया भी, मेरे ख्याल से कौमुदी मुंशी के लेख में ये जिक्र है। तो साहित्य के साथ, अल्फाज के साथ, भाषा के साथ बेगम साहिबा का रिश्ता कैसा था? शायरों के बारे में इतने दिलचस्प किस्से, कई सारे लेखों में कई सारा जिक्र आता है, बल्कि कई शायर तो उनके लिए, उनके करीब आने के लिए लिखा करते थे, कैफी आजमी साहब ने कहा भी एक अपने इंटरव्यू में, तो उसके बारे में जरा हमें बताइए। मुझे लगता है कि बेगम साहिबा की जो एक जो जुड़ाव लखनऊ और हैदराबाद था, और जिस जमाने में उन्होंने अपना अख्तर मंजिल बनाया हजरतगंज में, जो कि नया बिल्कुल अलीट क्लास का एक कस्बा, एक मोहल्ला बन रहा, वो किसी पुराने नखास, पुराने चौक एरिया में अपना ब्रॉथल नहीं लेके, उन्होंने आगे आने वाला समय देख लिया था कि जो अलीट क्लास है, अगर म्यूजिक वहां तक ले जानी तो उसके लिए शुरफा लोगों की कॉलोनी, संभ्रांत लोगों के बीच में जाना। जब वो वहां पे गई, वहां तो पुरानी चीजें, दो बेगम अख्तर है, अख्तरी बाई फैजाबादी और बेगम। अख्तरी बाई फैजाबादी जो अपने चार गुरुओं से, अता मोहम्मद खान साहब से, वाहिद खान साहब से, रमजान खान से, बरकत अली खान साहब सीख रही हैं, तो गा क्या रही हैं? ठुमरी गा रही हैं, दादरा गा रही, कजरी गा रही, पूरी गा रही, चैती, सेमी क्लासिकल जॉनर, और पटियाला और किराने का मिक्सचर, और जो उनकी आवाज की अपनी पत्ति है जिसके लिए लोग बैठे रहते थे कि अभी आवाज एक हरज आएगी, वो एक कंपन आएगा, इसके लिए तमाम ढंग से लता जी लगा सकते। लेकिन जब इश्तियाक अहमद अब्बासी के साथ उनकी शादी होती है बैरिस्टर साहब से, तो दो शर्तें रखते हैं कि आप प्राइवेट महफिलों में नहीं गाएंगी, आप कुछ इस तरह की चीजें नहीं करेंगी, क्या वो बाकायदा बेगम हो चुकी थी, एक और आप जो कमाएंगे अपने लिए कमाएंगे, लेकिन घर हमारे पैसे से चलेगा। आपका जो एक पैट्रियार्कल सोसाइटी का जो एक पूरा मामला है, उसमें अपने कुछ बैरियर लगाए, तो बेगम साहिबा ने उनकी पसंद की चीजें गाना शुरू की, उनको कलाम दिए सुनने के लिए। उनके खुद मुंह डोले बेटे जो सलीम के भाई साहब बताते हैं कि उनके पोस्ट बेगम अख्तर पीरियड में जो बहुत सुंदर ढंग से गजल उभरती है, उसमें बहुत बड़ा योगदान उनके पति का भी है, उनके अपने उस सराउंडिंग का भी है, कि वो उनको अच्छी गजलों के प्रति उनका एक आकर्षण बढ़ता है और वो अपने ढंग से उस जॉनर को क्रिएट करती है। एक जमाने में कहा जाता था कि बेगम अख्तर से बेहतर गजल कोई नहीं गा सकता और सिद्धेश्वरी देवी से बेहतर ठुमरी कोई नहीं गा सकता, और दोनों कंटेम्प्रेरी थी, दोनों में बिल्कुल एक जैसे किसी जमाने में माधुरी दीक्षित और श्रीदेवी का कंपटीशन रहा होगा, उसी तरह का कुछ कंपटीशन रहा होगा। लेकिन मुझे लगता है कि अवध के लोग शब्दों पे बहुत काम करते हैं, नुआंसेस पे बात करते हैं, फोनेटिक्स पे बात करते हैं, गैप को, वर्ब, सारी चीजों को बहुत अच्छे से, आप जहां जा बोलना है वहां जा नहीं बोल सकते, तो जो नुक्ते का मामला है वो बहुत खूबसूरत ढंग से लगाया जाता है, और बेगम साहिबा टेक्स्ट बुक की तरह पढ़ी जा सकती है। तो मुझे लगता है कि ये एक चीज है। और एक बात जो मुझे लगता है म्यूजिक इंडस्ट्री के लिए, मैं हमेशा बोलता हूँ, ये मेरी अपनी सोच है, जैसे लता जी के लिए मैं कहता हूँ कि लता जी कमर्शियल सेटअप के मीडियम में गाना गा रहे हैं, तो उनके लिए पहला काम ये था कि गाना सुपर हिट हो, गाना चार्टबस्टर पे टॉप पे बजे। आज की तरह का यूट्यूब का जमाना नहीं था कि उसमें आपको इतने से, अगर सब्सक्राइबर्स का मामला होता तो लता रफी किशोर के कितने सब्सक्राइबर्स हो जाते ये सोचना मुश्किल है। लेकिन उस जमाने में सीमित मीडियम था, रेडियो था, दूरदर्शन बहुत बाद में आया, तवे बजते थे सब, तो उस दौर में उन लोगों ने अपने सक्सेस के लिए वो चीज एक तरीके से अपना एक वो बनाया, बेंचमार्क बनाया। बेगम साहिबा को भी कहीं ये पता था, हर आदमी को अपना अपना हुस्न और अपनी नजाकत पता हो, उनको पता था कि मैं गजल गाऊंगी तो गजलकार बड़ा हो जाए, तो वो चीज जो थी वो उनको बड़ा बनाती थी, और लोग इस फिराक में रहते थे कि गजल एक गा दें बेगम साहिबा तो उनकी रोजी रोटी चलने लगी, उनको मुशायरों में बुलाया, अहमद फराज जैसा व्यक्ति हो, सुदर्शन फाकिर जैसा व्यक्ति हो, जिगर मुरादाबादी, जिगर मुरादाबादी, तमाम तरीके से शकील बदायू, और ऐसे राह चलते वो गजलों के अपने पैर बना देती थी। आज की डेट में जो मुकाम जगजीत सिंह को हासिल था, जगजीत सिंह ने जिसको गा दिया वो बड़ा बन गया, वो ऐसे ही बेगम साहिबा का कि जिस महफिल में वो गा दे उसका मुशायरे का रेट बढ़ जाएगा, उसको बुलाना पड़ जाएगा, कैफी दाल रोटी चल। तब इतने सारे प्लेटफॉर्म नहीं थे कि बड़े बड़े शायर, बड़े बड़े कलाकार और हम जैसे तमाम, आप जैसे लोग तमाम सारे माध्यमों से काम कर सके, बहुत सीमित संसाधन। तो मुझे लगता है कि ये एक बात, और फिर
आवाज का जो एक वजन था उसमें गजल के लिए बहुत उतरने वाले। ये हमें भूलना नहीं चाहिए कि जब बेगम साहिबा गानों में आते, जब उनके रिकॉर्ड बनते, मैंने एक रिकॉर्ड कवर शेयर भी किया है आप लोगों से, तो उसमें वो पहले मशहूर हो चुकी थी एज ए सिने आर्टिस्ट, 8 फिल्मों में काम कर चुकी और भारत के मशहूर गान वाले करके जब मेगाफोन रिकॉर्ड्स का विज्ञापन करता था तो उसमें उनका गाने के लिए नाम आता था वो अख्तरी बाई फैजाबादी फिल्म स्टार। तो फिल्म स्टार एक तरीके से एक सर्टिफिकेट था, एक एंडोर्समेंट था जिसकी वजह से गाने बिकते थे। ये अलग बात है कि बेगम साहिबा का दिल टूटा महबूब खान की रोटी में, उनको गवाया गया, फिर उसको यूज नहीं किया गया, कुछ कॉन्ट्रैक्ट का मामला था, उससे वो इतनी दुखी कि उन्होंने फिल्मों में छोड़ दिया और फुल फ्लेज्ड वो गजल गाने लगी और तमाम चीजें गाने लगी। एक बहुत सुंदर पीस है इसमें उमा वासुदेव जी के माध्यम से, उनके हस्बैंड का प्रकाश समय जब वो थे, क्या बोलते हैं, लखनऊ रेडियो में सेशन थे, उन्होंने कहा कि मैं मर जाती अगर मैं दोबारा से गाना। एक आता है कि हाय अल्लाह कोई क्या कहेगा अगर सुन देगा रेडियो में गा रही। तो आप ये देखिए कि इन लोगों के जिन चीजों पे हम बात करते हैं उसमें उनका जुनून एक तरीके का एक पूरी तरह से ठहराव कि नहीं हमें उसी को काम करना। लता जी ने बार बार लता सुंदर था आप आज इतनी सवाल कर रहे हैं, लेकिन जब मैं गा रही थी तो मेरे पास सिर्फ गाना था, बस मैं ये था कि मैं गाए जा रही थी, गाना मिल रहा था गाए जा रही थी। तो ये जो एक साधना है साधना है कि हम एक ही काम को करते रहेंगे करते रहेंगे करते रहेंगे, बाद में वो लीजेंड बन जाएंगे। बिल्कुल साहिबा के साथ भी यही हुआ, करती गई करती गई करती गई और आज वो लीजेंड बन गया है। आज कोई भी, आज वो एक तरीके का एंडोर्समेंट है कि बेगम अख्तर है, बाकी बाद में सब लोग हैं अगर जैसे तमाम तरीके से गाया जाए। नहीं, लेकिन लेजेंड बनने की प्रक्रिया में यतीन जो एक चीज जो है जो आप कह रहे थे बड़ी खूबसूरती से, आपने कहा कि उन नए शायरों का ख्याल कि उनकी रोजी रोटी चलती है मुशायरे में, उनकी पूछ पड़ जाती। तो एक एक वाक्या जो एक लेख में है जो अगर आप पढ़ के सुनाए तो कमाल हो जाए कि किस तरह से ट्रेन में चलते हुए उन्हें ट्रेन में चलते हुए आप सोचिए जी वो ट्रेन में चलते हुए वो दरिया दिली है कलाकार की कि अपने साथ साथ नए नए कलाकारों को शायरों को लेके चलने की आदत, सबको लेके चलने की आदत। जी शांति हीराजन जी ने किया था दोस्तों, उन्होंने जो जिक्र किया जिस वाक्य का छोटा सा मैं पढ़ देता हूँ। शांति जी बता रही हैं, शकील बदायूनी साहब एक बाकमाल शायर के रूप में विख्यात हो चुके थे, हालांकि उस समय तक फिल्मों के लिए उन्होंने लिखना शुरू नहीं किया था। अब ये देखिए, शकील इतने बड़े शायर हैं लेकिन फिल्मों में इतने बड़े शायर हैं, नौशाद के साथ क्या पूरा मामला है, लेकिन उतना नाम नहीं हो पाया था, मतलब न्यूकमर थे। उनकी शायरी बहुत अच्छी थी और जमाने में सुनी पड़ी जाती। मुझे आज भी अच्छी तरह याद है कि बंबई से हम लोग लखनऊ लौट रहे थे, जब ट्रेन आगे बढ़ने लगी तो शकील साहब आए और उन्होंने अम्मी से ट्रेन की खिड़की से ही हालचाल लिया और अपनी गजल को उन्हें पकड़ा दिया। अम्मी ने ये गजल मुझे संभाल कर रखने के लिए दी। सुबह जब भोपाल स्टेशन आया और गाड़ी रुकी तो अम्मी की आंख खुली और उन्होंने चाय मंगवाई। चाय पीते हुए उन्होंने मुझसे कहा, बिट्टन बिट्टन वो प्यार से बुला रहे, बिट्टन वो गजल जो शकील ने मुझे दी थी जरा निकालो। मेरे गजल देने पर उन्होंने एक बार उसे पढ़ा और अपना बाजा निकलवाया, मतलब हारमोनियम, और थोड़ी देर में उसकी धुन बनाई, ए मोहब्बत तेरे अंजाम पे रोना आया। अब आप बताइए, ए मोहब्बत तेरे अंजाम पे रोना आया, शकील बदायूनी के सारे गाने एक तरफ और ए मोहब्बत एक तरफ। आप कितना भी याद कर लें मुगले आजम के गाने, आप कितना भी याद कर लें बैजू बावरा के गाने, आप कितना भी याद कर लें शबाब के गाने, बहुत मशहूर गाने, लेकिन प्यार किया तो डरना क्या जैसा गाना है इनके पास, लेकिन ए मोहब्बत तेरे अंजाम पे रोना आया तो फिर इतिहास बन गया। और शकील साहब वो बताते हैं सलीम किदवई साहब की, हम उन लोग चढ़ाते थे बेगम साहिबा को कि आप किसी भी कंसर्ट में जाएंगे तो आपसे नेशनल एंथम, आपका नेशनल एंथम क्या है, मोहब्बत तेरे। और एक मजेदार बात है कि वो इतनी खुले दिल दिमाग की महिला थी कि सब कुछ गाती थी। तो लास्ट मोमेंट में मृत्यु के कुछ वर्ष पूर्व खयाम साहब के म्यूजिक में उन्होंने गालिब को बहुत गाया, गालिब गजल गाया, तो मीर को बहुत गाया, उल्टी हो गई सब गलती। तो कहीं उन्होंने एक बयान दिया
कि पता नहीं क्यों मेरा मन बहुत खराब हो रहा है, सब मरने मरने वाली गजलें गवाई जा रही, कुछ इश्क उश्क की गजल कम गवाई जा रही है, क्या सब फिलोसफी से गवा, अभी इतनी जल्दी थोड़ी जाना है। तो जो फुल ऑफ लाइफ थी महिला, उनको ये पता था कि गालिब को गा रही है, मीर को गा रही है, जॉब सौदा को गा रही है, उसका वजन क्या है और वो जिंदगी में किस तरह से हस्तक्षेप कर रहा है। एक बात का जवाब मैं इनके मच्छर जी के सवाल में जोड़ना चाहूंगा, जब आपने कहा कि ट्रांसलेशन में फुटवाल से लोगों को नहीं दिखते मिलेंगे, हम लोग म्यूजिक का व्याकरण लिखने के लिए नहीं बने कि हम टेक्स्ट बुक लिखें। टेक्स्ट बुक के लिए इतने बड़े बड़े लोग, पंडित देवी पलुस्कर और हमारे यहाँ तमाम बड़े लोगों ने लिखा है, भातखंडे जी ने लिखा है और वो क्रमिक पुस्तक पालिका लिखी है, राहदारी को लेकर के, उसके पैटर्न को लेकर के, साउथ में कैसे गाया जाए, नॉर्थ में कैसे गाया जाएगा, सब कुछ टेक्स्ट बुक बना। हमारा काम टेक्स्ट बुक इतना नहीं है, हमारा काम उन जगहों पर, उन अंधेरी जगहों पर जाके थोड़ा सा दिया जलाना है कि आप ये रोशन चेहरा भी देख लो, ये कोना भी देख लो, यहाँ से कोई खूबसूरत बात हो सकती है, यहाँ से कोई सुमीली बात निकल जा सकती है। कोई दावा नहीं है कि यतीन्द्र मिश्र अख्तरी संवादित करते समय या लता जी करते समय उसे कंप्लीट कर पाए, ये तो मुश्किल है, कला को कभी कंप्लीट कर ही नहीं सकते, लेकिन संगीत जितना समझते हैं और जो आपने कहा कि रेमिनिसेंसेस की बात, कैसे जाना, कैसे एक एक, एक बहुत ही बड़ी शख्सियत को जाना, क्योंकि मैं लिख रहा था, मेरे घर में इतनी सारी था, अगर मैं उन चीजों को पॉइंट आउट नहीं करता तो शायद कोई दूसरा लेखक मेरे समय का नहीं कर पाता, क्योंकि उसको तो पता भी नहीं, उसके घर में तो बेगम नहीं है, इंटिमेसी या जो बहुत बहुत इंटिमेसी थी वो तो जाहिर सी बात है कि चली जाती है, और वो आप जोड़ पाए ना सिर्फ अपने एक्सपीरियंसेस के जरिए बट रिश्तों के जरिए उन लोगों के साथ। जैसे वो कह रही है कि वो लोग आपस में खाना पीना करते थे होटल में बैठ के, मदन मोहन बेगम अख्तर, फिर दोनों लड़ते थे कि तू मेरी धुने चुरा लेता है, तू मेरी धुने बना लेता है, तो ये जो मित्रता है, उसके बाद बना लेता है, उसके बाद वो दस बुझा रही हूँ तो ऐसे नहीं ऐसे, ऐसे नहीं ऐसे, तो ये जो एक बात है कि दो बड़े लोगों की लगानी को खोलता है, मुझे लगता है कि इसमें बहुत कुछ छुपा। ये इससे बहुत मतलब एक बहुत सादा सा और एकदम बहुत जेनेरिक मार्क कहा जाने वाला शायद सवाल मैं पूछने की दृश्यता करूंगी मनीषा से, हाउ मच ऑफ इट डिड यू फील, आई मीन व्हाट वर द चैलेंजेस दैट यू रियली फीलिंग व्हाइल ट्रांसलेटिंग दीज वेरी वेरी पर्सनल एक्सपीरियंसेस नोट्स, अ लॉट ऑफ इट एक्चुअली फील्स लाइक somebody just remembering with so much intimacy talking about Begum Sahiba with so much intimacy that the language in itself becomes an integral part of that narrative. So what were the challenges, and did you feel like there was something that you were losing in translation? Oh, I think I lost a lot in translation, I have to be honest here. Also, you know, because these are, like you said, so many people and being so personal and remembering her, that the voices are very different in each piece. So to be able to capture that voice and retain it as it is, instead of making it a monotonous voice or one voice, which, you know, that is not there in the translation, thankfully, that it doesn't turn into a singular voice. And that I managed to achieve. Yes. But then, like in an interview, I think Yatindra mentioned, you know, that when Ustad Bismillah Khan says Kambakhat with a lot of affection, I can't ever get that into English. There is no word I can think of which can equal the affection, the feeling behind it, you know, although it's not a word that is affectionate in itself, but what it conveyed is from the context of the culture where it's coming from, you know, and that in English becomes totally alien. Whatever word I may use for it will never be able to make up for that loss over there. It'll just always be a notch lower than what he meant to say, the feelings that he was conveying. And similarly, for example, you know, you have the line, Koyaliya mat kar pukar, karejaba lage katar. Now, how do I translate this? I can't give you the nuances. It's going to only be a very literal translation of, don't call out to me, Koyal, my heart bleeds. But it's not what it really is. You know, it's when you hear it in the song and when you hear it as the ghazal, it is a different feeling altogether. So
the nuances are lost in this translation, mainly because of the poetry, and also because I think that is a failing on my part that I am not a poet or anywhere close to poetry. But what is also some loss that is there is of this cultural nuances, which are very difficult to capture in any other language. So therefore, I feel that yes, there has been a loss in this translation, and I hold myself completely responsible for that. And that said, that is a part of every translation. Yes, that if there is a loss, there is a gain somewhere else also. You know, so yeah, it's a gain there. No, I mean, I am speaking really objectively, having read both the languages. I enjoyed. It didn't feel like. I mean, I have read a lot of the pieces, the articles that have been taken into Hindi are actually translations, which have come as original. Originally in English. It never felt like, it just felt seamless. And that's the beauty of both the books. It just comes through because you are just, that's the beauty of these personal experiences about Akhtari, because you are living her life and you're so immersed in knowing more about her, that language probably takes a back seat and just this personality completely takes you over. Yes. So that is where the voice becomes very important, you see, to retain the voice of the writer, the narrator, so that it stays as it is. And that is what translation is, to be able to say it in another language without it seeming to be in another language, but retaining the original. So that's, you know, what I'm complimenting you on. Thank you so much. Thank you so much. And that is what I'm, another question that I had, Manisha, which has been, I mean, Anjali, this comes as, this journey and a tightrope walk that Akhtari Faizabadi must have had to go through with, in becoming Begum Akhtar. And there's so many sacrifices, and the way she negotiated with the world around her, and yet with so much grace and so much resilience. There's so much to learn from there as a woman. What has been your biggest takeaway in that sense when you're translating? And the other thing that I wanted to, you know, that she a lot of these articles talk about the relationship that she had, the role that her mother played in making her what she became eventually. So if you could also talk about that. Yeah. So see, she got into her mother, or in fact, mothers, I think, of that era, whether it was Nargis's mother or her mother or whoever, at that time, they were courtesans, you know, who were looked down by the Britishers as well as the Indian elite, the nationalists also, as sex workers. That's what they were branded as. To be able to move your daughters from there and put them in a place where they can make their own living and a life away from that stigma, that was the biggest thing that the mothers did for these daughters, you know. And that strength of character of the mother, I think, was transferred to the daughters as well, because they became their own women in their own right. And, you know, her mother really, really took her everywhere. The fact that her father abandoned her twin sister died. After all that pain, the mother, having lost her husband, her daughter, everything, still strived to keep this one afloat and to give her a life that would be worthy, you know, which would not be stigmatized. That itself was a huge thing. And I think she shared a really close bond with her mother, because after her mother's death, she did go into a depression. She couldn't take it. It was very difficult for her at that point of time. And as a woman, you know what? One interview, Begum Akhtar, you know, she's asked, you used to dress so flashily, you used to dress the best, all those jewelry, those clothes, and yet now you wear cotton sarees. So she turned around and said, with age, you have to adapt, new change. You can't be wearing that all your life. And I thought that was such dignity and such strength, because in this day and age, today's day and age, a friend of mine says, you know, the women, I'm not judging, but it is true that it is mutton dressed as lamb. No one is bothered about age or anything, wearing what they want, whatever, not appropriately dressed at all times. And here is a lady who had everything and she gave it up. She gave away her jewelry to her disciples. Whoever wanted, whatever, take it. If you like it, you take it.
you know, that strength of character to say that I am my own person and I don't need these embellishments, that is something. And after a lifetime of being in showbiz, to be able to stand aside with that dignity, I think is the biggest thing. And it's amazing how she supported. I mean, she was the first guru in that sense. Do you know, Gunda Badkar? Yes, that's another thing. Yeah, the first lady, the first woman. Yeah. मुझे लगता है कि सब कुछ किताब में लिखा हुआ है और आप पढ़ा होगा. एक उस्ताद के तौर पर एक वो सहेली भी थी, अपने मन की बात कहने वाली, साथ में घूमने वाली कि चलो बिट्टन मूड नहीं हो रहा बम्बई चलो. और बम्बई पहुंच गई और फिर जी घबरा रहा तुरंत वापस. वो कहते थे कि दो दिन की ट्रेन या जर्नी करके, थकाऊ जर्नी करके आए हैं, अभी रुक जाइए अम्मी दो दिन, नहीं नहीं अब चलो वापस अम्मा नहीं लेता, या सिखाने का मन नहीं है तो आओ इंडिया चाय पियो और घर जाओ, या कभी कह रही है कि आज मैं खाना बना, तो खाना बनाने में सबकी शामत आ जाती थी क्योंकि फिर वो नए बर्तन मंगाते थे, सुबह से शाम तक खाना और खाना वाना कब कुछ को मिल पाता था. तो बेगम साहिबा एक बहुत, जिसे कहते हैं हमारे घरों में नानियों दादियां जैसी होती कि वो धुलाई में वो लिहाफ लगाना सिखाती थी, उसको कैसे उसको सेंट लगाते हैं वो सिखाती थी, कढ़ाई बुनाई सिखाती थी. और हिंदू मुस्लिम का फर्क नहीं किया. आप ये देखिए कि दो शिष्याएं जो दो उनकी पटे और एक और शिष्या अंजलि बैनर्जी, जो आप किसी से बात नहीं करते, तीनों शिष्याएं हिंदू मुसलमान है, लेकिन किसी ने मजहबी होने का कोई आरोप नहीं लगाया. उतना ही प्यार करने वाले, उतनी उदारता से सब देने वाले और सब खिलखिला के हंस के रहने वाली, मतलब शांति हीरानंद अपने होने वाले हस्बैंड से एक शर्त करार करती हैं. उन्होंने कहा कि मैं शादी इस शर्त पे करूंगी मुझे लखनऊ आने को मिलेगा, क्योंकि मुझे अपने अम्मी के बगैर नहीं आना. और उनके वैसे ही पति उस जमाने इंजीनियर उस लेवल पर काम करने वाले कि बताती कि मुझे कभी नहीं रोक. मायके का मतलब है बेगम. और जब तक वो जिंदा रही वो आती रही, मिलती रही, उनके साथ महीनों महीने बिताती रही, खुद उनके हस्बैंड आते रहे, निभाते रहे. अब ये लगता है किस जमाने की, किन परियों के देश की कहानी है जो हम सुन रहे हैं और सुना रहे हैं. आजकल तो अंडरस्टैंडिंग और कंपेटिबिलिटी की ही इतने इश्यूज हैं कि आपस में, मतलब पति पत्नी की बात नहीं करते हैं, दो भाई बहन भी बैठे हैं, दो कलीग भी बैठे हैं तो इश्यूज हो जाते हैं. उस जमाने में गुरु के लिए ये शर्त रखना और वैसे ही निभाना और अपने पति को 100% मार देना, गुरु भी वैसे ही रहने वाली प्यार करने वाली, ये चीज मुझे बहुत इम्पोर्टेंट है. देखिए गायक कोई भी, मैं मेरा अपना ये मानना है, बेगम अख्तर है, बिस्मिल्लाह खान साहब है, लता जी है, सोना जी, जा देखिए जिस पे मैंने काम किया, ये तीन मिश्रा कोई नहीं होते उनको एंडोर्स करने वाले, उनको प्रशिक्षण देने वाले, कितने बड़े कलाकार, कितनी बड़ी शख्सियतें हैं, कितनी सुंदर ढंग से उनकी जिंदगियां बनी होती. इस तरफ भी तो रोशनी डालनी चाहिए दुनिया को. दुनिया ऐसे भी देख कि बेगम साहिबा बिल्कुल वैसी हैं जिस तरह से उनको समझ में आता है. उनका एक बहुत मजेदार पीस है जो रीता गांगुली जी ने मुझे बताया कि वो सज संवर के जाती थी बरकत अली खान के पास, सामने बैठती थी कि वो जब सिखाए तान लेना सिखाए तो एक निगाह भर के उस्ताद देख वो कुछ वो उसको आशिकी भी नहीं कहेंगे, वो एक कहेंगे एक तरीके से अप्रिसिएशन का भाव कि वो युवा खूबसूरत थी, उस्ताद जी थे, मेरी तरफ देखें. और बाद में अपनी शिष्याओं को बता रही कि हाय मुझे तो कोई देखता ही नहीं था, मैं तो इतना सचती सवरती थी, उस्ताद जी तो भर निगाह नहीं देखते थे. ये कोई उस्तानी अपने शिष्या से तभी कह सकेगी जब उसका दिल साफ होगा और ये बता सके कि मैं अपने उस्ताद को इस निगाह से देखती थी ऐसे, और देखो तुमको बता. क्योंकि आदमी तो बड़े पेडेस्टल पे चला जाता है ना, फिर वो सब अच्छी अच्छी बातें करते जी. उनकी एक सहेली है, उनसे पूछती है कि रजा अली खान को आप मना क्यों नहीं कर देती निगाह के, आपको बेगम बनाना चाहिए, कोई ना कोई तोहफा भेजते रहते हैं, आप क्यों उनको लटकाए हो. मजेदार ढंग से बोलती है कि ये जो मेज देख रही हो, ये जो मेजरा, ये जो दो कुर्सियां देख रही हो चांदी की, तो उसने भेजी है. बोले हाँ, इसके पाए की जब तक दो कुर्सियां नहीं भेज देता तब तक मना. ये बेगम अख्तर है और कह रही है. तो अब ये जो है ये मुझे बड़ा मजेदार लगता है. और वही बेगम अख्तर जो दो कुर्सियों के मजाक में कह रही है कि मैं मना नहीं करती, वो मेरे घर में 50 एकड़ का रकबा वापस कर जाती,
मुझे नहीं चाहिए, मुझे बेचना नहीं, मैं अपनी बिटिया को वापस करूंगी, मेरी ग्रैंडमदर को वापस कर दूंगी। राजा साहब मना करते हैं कि आप बेच लो, जमीन की कीमत हमेशा से रही है। उन्होंने कहा जब फैजाबाद का इतिहास लिखा जाएगा तो मेरे ऊपर लोग शक करेंगे, लोग कहेंगे कि राजा ने तो अपनी वजादारी दिखाई, वो अपनी अपना बड़प्पन दिखाया और एक गाने वाली ने अपनी इज्जत नहीं रखी और बेच के चली गई, मुझे तो आपके बराबर इतिहास में इज्जत, आप बताओ। ये पूरा पूरा फिल्मी स्क्रिप्ट है, इसमें पूरी पूरी कहानी फिल्म पूरा बायोपिक बन सकता है कि आप बताओ ना कि क्या कैरेक्टर है। जो आपने बहुत खूबसूरत बात कही कि वो एंडोर्समेंट किसी, मतलब वो किसी लेखक के या क्रिटिक के एंडोर्समेंट के लिए नहीं है ये किताब, ये इसलिए पढ़ी जानी चाहिए क्योंकि एक शख्सियत जो थी जिनकी जिंदगी से कितना कुछ सीखा जाना चाहिए आजकल के कलाकारों को, इंसान बनने के लिए, बेहतर कलाकार नहीं एक इंसान बनने के लिए, क्योंकि वो दरिया दिली, वो रिश्तों की आत्मीयता जो अब खोती चली जा रही है, उसके लिए ये जरूरी है कि ऐसी शख्सियतों के बारे में हम और जानें और समझें और जाने कि उनकी कला में इंसानियत कहाँ से आती है और वो क्या बना जाती है। राजकपूर साहब के बारे में कुछ संस्मरण पढ़े, खास करके नीला देवी के जो शमी कपूर की मिसेस, कभी पुराने फिल्म फेयर में पढ़ा तो मुझे बहुत पसंद आया। वो किसी ने नहीं लिखा राज कपूर की किताब में, बनी रुबेन ने भी नहीं, कि अगर वो एक गजरा खरीदते थे कृष्णा राज कपूर तो दो गजरे खरीदे आते थे जेनिफर के लिए और मीना देवी के लिए, और ड्राइवर जाके रात में देख के आता था कि जॉर्ज शशि कपूर के घर में देखा और बड़े भैया ने भी तो आया है शमी के घर में देखा। अगर एक उसमें मटके में रसगुल्ले खरीद के ले जा रहे घर में तो सब घरों में बेचते, जो बड़प्पन का भाव, मतलब वो बताते थे कि कुछ भी आ रहा है हमारे यहाँ तो राज साहब ने, भाई साहब ने ये हुनर था कि जो चीज अपनी पत्नी के लिए करना है वो अपने दोनों छोटे भाई की पत्नियों के लिए भेजता है करता है। हमारे यहाँ रात को 1 बजे कॉल बेल बजाता फोन का ड्राइवर, वो कोई सामान लेके खड़ा है तो भैया ने बहू जी आपके लिए भिजवाया। अब ये चीजें मुझे तो बहुत हॉन्ट करती, हो सकता है मैं पुराने जमाने का हूँ या उस तरह की लिविंग राज भी रह रहा हूँ, मुझे लगता है कि ये जो मनुष्यता का भाव है, जो ये सहकार का भाव जो एक दूसरे के साथ एक वो बहुत बड़ा एक वो बनाता है, स्थान बनाता है, ये इसको बार बार नई पीढ़ी को बताना है कि ये पुरानी कहानियां नहीं है, ये 50 साल के अंदर घटी हुई कहानी। मैं मेरे घर में वो वर्तमान वो जमीन आज भी मौजूद है जिसकी बहुत बड़ी कीमत है और बेगम साहिबा उसको बाकायदा इज्जत से वापस करके जाती, वो बेगम साहिबा जो खुद ऐसे परंपरा से आती थी जहां पर कमाना उस जमाने में ब्रिटिश गजेटियर्स में ये मौजूद है कि जो सेल्फ ड्रिवन खुद से पैसा कमाने वाली जो महिलाएं होती थी, खास करके जो बाईजीज होती थी, उनको मालजादी कहा जाता कि माल कमाना, मतलब वो अपना खुद सिक्का जब कमाते, और ऐसी महिलाएं जो उस जमाने में इतने बड़े लेवल पे रही और बेगम साहिबा तमाम सारी रियासतों में, आप किसी भी बड़ी तवायफ की कहानी सिर्फ रियासतों के उन कागजों से पता कर सकते हैं जब इन लोगों को दरबार में पैसे दिए जाते थे और वो सट्टा कितने पैसे का बना, दरभंगा, रीवा, मध्य प्रदेश की सारी रियासतें, ओरछा, फिर कश्मीर, बड़ौदा, और सियाजी गायकड़ाओ के दरबार में जिसने गाना गा, जैसे आज JLF में जिसने परफॉर्म कर दिया, मतलब वो अपकमिंग बड़ा राइटर है क्योंकि JLF उसको स्थान दे रहा है, उस तरह के तमाम सारे मंच संगीत नाटक अकादमी जिसको रिकॉग्नाइज करते हुए संगीतकार, उस जमाने में बड़ौदा राजाओ इसको बुला करके दशहरे का गाना गवा ले, समझो कि वो सबसे बड़ा कलाकार, उनके तमाम सारे सब बड़े कलाकारों के रिकॉर्ड रखे, उन्होंने ही राजा रवि वर्मा का पेट्रोनेज किया था, तमाम सारी कमीशन पेंटिंग बनवाई। तो मैंने जब ओरछा रियासत का पता तो पता चला कि सिद्धेश्वरी देव और बेगम अख्तर को उस जमाने में ट्रेन का फर्स्ट क्लास किराया और 1000 चांदी का सिक्का, जो सिल्वर क्वाइन होते हैं वो 1000 सिक्के दिए जाते थे और फर्स्ट क्लास फर्स्ट सीजन की तरह होती थी और बाकी तमाम सारे इनाम। तो ये उन लोगों का काम है, उन लोगों के जमाने की काम, और ऐसी एक भद्र महिला कितनी बड़ी कलाकार, इतना बड़ा किरदार रखने वाली महिला एक रियासत में उसकी जमीन वापस कर, तो ये सब मुझे लगता था कि ये कहानी तो कहीं ही जाए, नहीं तो ये सब चीजें समाप्त। बिल्कुल ऐसे ही बहुत सारे एनेक्डोट्स और इस तरह की बहुत सारी छोटी छोटी बातें जो इतना मुकम्मल एक मुकम्मल शख्सियत बनाती हैं। अब हमारे पास वक्त हो रहा है जाने का,
मनीषा, कोई वो हिस्सा जो आपको जिस जो आपके साथ रह गया हो, जो आप पढ़ना चाहें? ऐसे तो बहुत सारे हिस्से हैं, लेकिन we'll go back to the conversation we had earlier, and you know, in one of the portions in which Yatindra has in fact written about it, I'd like to read that, because the most important thing in this takeaway for me was the role of the women in this entire thing, you know. So I'll read from there. Mushtari Bai took great pains to carefully groom Begum Akhtar. She got her into cinema, and at a time when people were crazy for Gauhar Jaan, she put this chit of a girl, Akhtari, in competition. Mushtari Bai, whom the whole household used to refer to as Bade Sahib, would sit in the balcony and keep an eye on who came to see Akhtari. It was due to her encouragement that Begum Akhtar went to Calcutta from Gaya to participate in Parsi theatre and then to Mumbai to make a name for herself in films. What is clear from all these episodes is that all the important women who were the first ones as singers and actresses to make a name for themselves and leave their mark on Indian cinema and classical music owed their success mainly to their mothers. Mothers who rebelled for their daughters so as to give them all they could, but never dreamt of a brighter future for themselves. And I think that continues to be true for all mothers. True, absolutely. And actually, to be honest, this is something that stayed with me also for a very, very long time. And this is one conversation. The legacy of Begum Akhtar is something that cannot be crunched into a 40-minute session. There's so much to go learn so about, learn from. But I'm very, very grateful to both of you, Yatindra. Thank you. आपको आपके पास तो, और जैसा कि आपने कहा कि किताब पढ़ी जानी चाहिए, आप तो किस्सों का भंडार है, और मुझे उम्मीद है कि हम वापस फिर से शायद मौका मिले ऐसे किस्से सुनने का और सबको सुना पाने का. Manisha, thank you so much for the beautiful translation that you have done. Thank you. And just again reiterating, Hindi mein ye kitab Akhtari Soz aur Saaz ka Afsana ke naam se hai, aur Angrezi mein The Life and Music of Begum Akhtar, Akhtari, The Life and Music of Begum Akhtar. Aap sab ka bahut bahut shukriya. Manisha ji ki kitab aur ye meri kitab. Ji, bahut bahut shukriya. Mere paas Kindle पे है और इसलिए. थैंक यू अनु, बहुत अच्छा लगा. थैंक यू मनीषा जी, और थैंक यू जयपुर डिजिटल फेस्टिवल कि आपने मौका दिया है, और बेगम साहिबा को. और मुझे लगता है बेगम साहिबा भी बहुत मस्त हो रही है जहाँ से किताब पढ़ने के बाद. तो कम से कम मैं पता नहीं कितनी बार वापस जा के स्पॉटिफाई पर और ऑनलाइन इंटरनेट पर ढूंढ के मैं, मुझे जो समझ में आया दोबारा से, कई रेवोल्यूशन है. कई चीजें जो आप बस ऐसे यूं ही सुन लेते थे, उस वो पत्ती की समझ जो मुझे तो. एक बात और जोड़ना चाहूंगा बहुत शॉर्ट. आप बेगम साहिबा की हैसियत देखिए कि सत्यजीत रे बंगाली फिल्म बनाते हैं, बंगाली फिल्म मेकर है, और अपनी बंगाली फिल्म में हिंदी का गाना गवा रहे हैं. उस जमाने में वो हैसियत बना चुकी थी, इनको बुलाओ और लाओ, और इनकी अपनी लैंग्वेज का गाना. बिल्कुल, दादरा भी हो सकता, लेकिन वो टिपिकल अवधि का दादरा बेगम साहिबा. पूरे ये फोटो में भी जो ऊपर तीन है, ये जलसाघर का ही सीन. जलसाघर का जी. तो आप ये देख कि ये कितनी बड़ी शख्सियत है, जो दूसरा एक बड़ा शख्सियत उसका एहतराम. बहुत बहुत शुक्रिया ये टीम. थैंक यू मनीषा जी. Thank you, Yatindra, Manisha, and Anu for that beautiful, warm conversation. I know I am tempted to run out, buy a copy of the book, and read it immediately. Thank you all for being a wonderful audience. From all of us here, please do stay safe, and we'll see you back here next week at the same time. Good night. Thank you.